देखो मेरी गरीबी का 1 महीना और बीत गया और मैं जितना गरीब पहले था आज उससे भी ज्यादा गरीब हूँ। ओ भाई ये कार कहाँ से आ गई? क्या मस्त कार है, मिल जाता तो। अरे सर जी वो आपके औकात के बाहर है। मेरा मतलब है अगर आपको ये कार जीतनी है तो आपको इस बिल्डिंग से स्टंट करना पड़ेगा, और अगर आप जीतते हो तो आपको मिलेगी ये न्यू ब्रांड कार, और अगर आप मर जाते हो तो ऊपर वाली कार तो आपके लिए रेडी ही होगी। अच्छा तो मुझे मंजूर है, मैं अभी बिल्डिंग से जंप करने की तैयारी करता हूँ। बाकी यार तुम्हारा भाई इतने खतरनाक स्टंट करने वाला है तो तुम लोग लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। क्या मतलब तुम लोग बिना बोले करते नहीं हो? इसकी अरे भाई ऊंचाई तो बहुत है लेकिन कार के लिए कुछ भी यार।